हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। आई होप आप सब लोग होंगे एकदम फर्स्ट क्लास। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। मैंने एक बोया का वायरलेस जो माइक होता है वो माइक्रोफोन जो है मैंने वो फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया था। और यहाँ पे मैंने जो है इसे ओपन करके यहाँ पे रखा हो। तो इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है मैं यहाँ पे दिखाता हूँ। ये है हमारा जो माइक्रोफोन बोया का। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये जो बटन है आपका नॉइज़ रिडक्शन बटन है, और ये है आपका पावर बटन। और यहाँ पे आपको मिल जाएगा चार्जिंग का जो पोर्ट है, यहाँ से आप चार्ज कर सकते हो। और ये सी टाइप है, और इसके साथ यहाँ पे एक चार्जर का जो यूएसबी होता है, ये यूएसबी यहाँ पे दिया हुआ है और मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये आप फ़ोन के वहाँ पे कनेक्टिंग के लिए ये जो प्रोडक्ट है इसे दिया जाता है। तो सिंपल मैं यहाँ पे इसको कनेक्ट करके इसका जो साउंड क्वालिटी है वो टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ। फ़िलहाल मैं बोया का दूसरा जो है वो वायर वाला जो माइक आता है उस माइक से मैं फ़िलहाल रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अभी मैं इसका जो है साउंड क्वालिटी आपको इसे कनेक्ट करके इस फ़ोन के साथ मैं साउंड क्वालिटी इसका सुना देता हूँ, और इसका जो नॉइज़ का जो पावर है वो पावर भी आपको दिखा देता हूँ। तो फटाफट जो है मैं इसे कनेक्ट कर लेता हूँ इस फ़ोन के साथ। और फ़िलहाल जिससे ये आपका वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसे डिस्कनेक्ट करके फिर से आते हैं। तो इसको जो है मैंने अपने फ़ोन में कनेक्ट कर लिया। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे एक लाइट जल रहा है, और रिसीवर को जो है मैंने इस फ़ोन के साथ कनेक्ट कर लिया। कनेक्ट करने के बाद अभी जो है मैं इस पे वॉइस ओवर कर रहा हूँ। आप सुन सकते हो, हेलो 1 2 3 4 5 6, हेलो हेलो हेलो। तो यहाँ पे आप जो अभी साउंड सुन रहे हो ये है आपका इस माइक से, वायरलेस बोया का माइक से। तो अभी जो है मेरे रूम पे फ़ैन नहीं चल रहा है। फ़ैन को ऑन करने के बाद देखते हैं इसका जो नॉइज़ रिडक्शन है वो कितना तक रिडक्ट कर पाता है। तो मैं अभी जो है फ़ैन को ऑन कर देता हूँ। तो अभी ऊपर में फ़ैन चल रहा है और आप सुन सकते हो इसका रिकॉर्ड जो हो रहा है, साथ में फ़ैन का साउंड भी आएगा। और अभी मैं क्या करता हूँ, इसे नॉइज़ रिडक्शन का जो बटन है इसे टर्न ऑन करता हूँ। ऑन करने के बाद जो है इसका क्वालिटी आपको सुना देता हूँ। तो सिंपल इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ग्रीन लाइट आ गया। अभी जो है ये अभी का जो वॉइस है ये नॉइस रिडक्शन है, आप सुन सकते हो। मेरा डायरेक्ट ऊपर जो है ये फ़ैन चल रहा है। फ़ैन का जो आवाज़ है वो रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं आप जो है इस वीडियो पे सुन पाओगे या देख पाओगे। तो फिलहाल मैं जो है इससे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मेरा जो वायर वाला माइक था इसे मैंने हटा दिया, अभी इसके साथ जो है रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो गाइज आप बताना कि कैसा है इसका क्वालिटी। मैंने जितना भी मेरे को लगा, मेरे को तो अच्छा ही लगा। आप लोग बताना कि कैसा लगा आपको ये बोया का जो वायरलेस माइक आता है। और इसका जो प्राइस है, इसका प्राइस आपको 2500 रुपीज़ जो है 2500 में आपको ये बोया का वायरलेस माइक मिल जाएगा। और ये बहुत ही अच्छा है। मैंने दूसरा वाला एक ट्राई करके देखा था, तो इस पर जो है वीडियो ने मैंने नहीं बनाया था, और इस पर जो है ये वाला मैंने परचेज़ किया। परचेज़ करने के बाद इससे जो है वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और आपको दिखा रहा हूँ। तो भाई आई होप आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार